क्या नाम है आपका? मुन्ना कुमार। मुन्ना कुमार, क्या दिक्कत है मुन्ना जी आपको? कमर में दर्द है। कितना दिन से? मानिए ना 1.5-2 साल से है। 1.5-2 साल से। कहीं कहीं इलाज भी हुआ है? ऐसा ही कहीं कहीं दिखाते कहीं हैं कहीं दिखाते हैं लेकिन ठीक नहीं हुआ है। लेकिन ठीक नहीं। फाइनली पहुंचे हैं मेरे पास। हाँ जी हाँ जी। हिला कीजिए, आप रहने दीजिए इसको। हाँ बस नॉर्मल रखिए, नॉर्मल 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 रखना, नॉर्मल कीजिए, नॉर्मल। हाँ एकदम नॉर्मल, एकदम ढीला। हाँ एकदम नॉर्मल रखना है, लूज लूज लूज। आपका घर कहाँ है? चीज आपकी कितना पड़ता है? सुगौली की तरफ। सुगौली की तरह। देखिए इनका एक पैर कितना छोटा हो गया, ये दर्द के ही कारण से इनका एक पैर जो है, देखिए देख रहे हैं अशरफ जी, थोड़ा सा फोकस कीजिएगा इसको। लेफ्ट वाला जो पैर है आपका बहुत छोटा हो चुका है और राइट वाला पैर थोड़ा सा बड़ा। इसको नॉर्मल नॉर्मल कीजिए, नॉर्मल नॉर्मल, सांस लीजिए।